नमस्कार दोस्तों, मौसम चलावास में आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि अगले 24 घंटों के दौरान किस प्रकार जो है मौसमी गतिविधियों में अब परिवर्तन देखने को मिलेगा। पूर्वी राजस्थान, उत्तर पूर्वी राजस्थान सहित कुछ उत्तर पश्चिमी राजस्थान के इलाकों में भी जो है कुछ नया परिवर्तन देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखें तो एक बेलमार्क सिस्टम जो है पूर्वी राजस्थान के आसपास के क्षेत्र पर यानी मध्य प्रदेश के पश्चिम उत्तर पश्चिम इलाकों के आसपास बना हुआ है, जहाँ से होते हुए ट्रफ जो है राजस्थान के कोटा संभाग, उदयपुर संभाग और जोधपुर संभाग के दक्षिण पूर्वी इलाकों के आसपास से होते हुए गुजरात के उत्तरी भागों तक पहुंच रही है। अब ट्रफ जो है धीरे धीरे उत्तर की ओर बढ़ेगी और ये जैसलमेर और जोधपुर होते हुए अजमेर होते हुए गुजरेगी। फिलहाल जो है ये गुजरात पर बने हुए चक्रवाती हवा के क्षेत्र से कनेक्ट है, जहाँ से होते हुए ट्रफ गुजर रही है और एक WD उत्तरी राज्यों पर जो है अब 14, 15, 16, 17 के दौरान अपना असर दिखाएगा। साथ में जो है मानसूनी प्लस WD की गतिविधियाँ भी उस समय देखने को मिलेगी। साथ ही ITC-Z भी जो है अब दक्षिण होते हुए उत्तर मध्य राजस्थान तक पहुंच रही हैं और ट्रफ की गतिविधियाँ आप देख सकते हैं राजस्थान के दक्षिण पूर्व दक्षिण इलाकों से होते हुए गुजरात के उत्तरी जो इलाके हैं वहाँ से उत्तर पूर्व से उत्तर पश्चिम इलाकों की ओर चक्रवाती सिस्टम से कनेक्ट है और एक परिसंचरण तंत्र जो है पाकिस्तान के मध्य पूर्वी भागों के आसपास, राजस्थान के कुछ उत्तर पश्चिम के नज़दीक वाले इलाकों के आसपास है। और यहाँ पर देखें तो दक्षिण म्यांमार के आसपास एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र है जो कि पूर्वी बंगाल की खाड़ी के आसपास लगभग जो है यहाँ पर बना हुआ है, जो कि जल्द ही बंगाल की खाड़ी में चक्रवाती सिस्टम बनते हुए एक निम्न दबाव बनेगा। यहाँ पर देखें तो बारिश की गतिविधियों का जो मुख्य दायरा रहेगा वह ट्रफ के आसपास के क्षेत्रों पर पूर्व से पश्चिम तक रहेगा, जिसमें विशेषकर गुजरात, राजस्थान के दक्षिण पश्चिमी इलाके, दक्षिण पूर्वी मध्य इलाके हैं, कुछ उत्तर पूर्वी जयपुर और भरतपुर संभाग के इलाकों में भी बारिश में आज तेज़ी आएगी। और लगभग देखें तो अरावली जो क्षेत्र है या अरावली जो रेंज है उसके उत्तर से दक्षिण तक के जो पूर्वी राजस्थान के इलाके हैं वहाँ पर बारिश बढ़ने की संभावना है। साथ ही जवाई बांध का गेज लगातार बढ़ रहा है और गेज बढ़कर जो है 56.70 फीट यानी लगभग 6.57 फीट के करीब जवाई बांध का गेज पहुँच चुका है। वहीं यहाँ पर देखें तो पिछले 24 घंटों के दौरान बारिश की गतिविधियाँ जो है कोई खास दर्ज नहीं हुई। 0 मिलीमीटर बारिश दर्ज हुई। हालांकि खंड वर्षा का दौर पाली जिले में भी जारी था, लेकिन चेलावास में बारिश कल दर्ज नहीं हुई। अधिकतम तापमान 36.80 डिग्री सेल्सियस रहा, वहीं न्यूनतम तापमान 23.65 डिग्री सेल्सियस। अधिकतम आर्द्रता 100% रही, तो वहीं न्यूनतम आर्द्रता का स्तर जो है 83% दर्ज किया गया। वायु दबाव 1005 मिलीबार बना हुआ है। यहाँ पर आने वाले समय में मौसमी गतिविधियों की बात करें अगले 24 घंटों के दौरान, तो राजस्थान का जो जयपुर संभाग का हिस्सा है, भरतपुर संभाग, अजमेर, कोटा, उदयपुर, जोधपुर संभाग के हिस्सों में आज फिर से जो है जोधपुर संभाग के दक्षिण पूर्वी हिस्सों में भी बारिश में तेज़ी आने की संभावना है। तो वहीं बीकानेर संभाग के भी पूर्वी इलाकों तक जो है बारिश में कुछ नया बदलाव देखने को मिलेगा, बारिश में तेज़ी आने की संभावना है। विशेषकर दौर पूर्वी राजस्थान यानी जो आप देख सकते हैं राजस्थान का अरावली रेंज का जो इलाका है, उत्तर से लेकर यानी झुंझुनू से लेकर अरावली का सिरोही तक का जो क्षेत्र है उसके पूर्व वाले राजस्थान के जिलों में जो है बारिश में आज बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। यानी यहाँ सभी जगह बादल छाए रहेंगे व हल्की मध्यम बारिश ज़्यादातर इलाकों पर होगी, तो कहीं जो है मूसलाधार भी होगी, यानी लगभग 30 से 40 मिलीमीटर वाली गतिविधियाँ भी देखने को मिलेगी। तो कुछ जगहों पर मध्यम से लेकर भारी वर्षा होने की भी संभावना यहाँ पर बन रही है, जिसमें विशेषकर उदयपुर संभाग के जिले हैं, कोटा संभाग के, कुछ भरतपुर संभाग के जिले भी रहेंगे, जहाँ पर 60 से लेकर 70 मिलीमीटर वाली बारिश की गतिविधियाँ भी 24 घंटों के दौरान कुछ जगहों पर होने की संभावना है। यानी आज जयपुर संभाग के झुंझुनू, सीकर, अलवर तक के इलाके हैं, जयपुर के चोरू से सटे हुए इलाकों में भी बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। नया बदलाव आज फिर से देखने को मिलेगा। लाल कलर के जो दायरे हैं वहाँ पर जो है बारिश में तेज़ी देखने को मिलेगी, जहाँ पर जो है मध्यम तेज से लेकर कुछ मूसलाधार, तो कहीं कहीं मध्यम से लेकर भारी खंड वर्षा भी होने की संभावना यहाँ पर बन रही है। ये खंड वर्षा भारी के लिए बोल रहे हैं क्योंकि मध्यम तेज़ बारिश तो कई इलाकों में रहेगी, हल्की मध्यम बारिश भी ज़्यादातर इलाकों पर रहेगी, लेकिन ज़्यादातर इलाकों में हल्की मध्यम बारिश रहने के बावजूद भी कुछ इलाके उन्हीं क्षेत्रों में से ऐसे रहेंगे जहाँ पर कुछ मध्यम से भारी वर्षा भी होगी, इसीलिए उसको जो है मध्यम से भारी खंड वर्षा के रूप में हम बोल रहे हैं। साथ ही इस नीले कलर के दायरे में ज़्यादातर इलाकों में बादल छाए रहने व हल्की मध्यम कहीं तेज़ वर्षा की संभावना है, जबकि पीले कलर के दायरे में जो है मौसम ज़्यादातर शुष्क भी रहेगा, लेकिन फिर भी कई इलाकों में यानी लगभग जो है 40 से 50% इलाकों में घने बादल छाने के साथ ही हल्की से मध्यम वर्षा की संभावना है। इक्का दुक्का स्थानों पर कहीं कहीं तेज मूसलाधार
झड़ी वाली बारिश की गतिविधियाँ भी होगी। दोपहर के बाद से लेकर कुछ बारिश में बदलाव भी देखने को मिलेगा और ट्रफ की गतिविधियों में भी बदलाव होने से जो है जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर के इलाकों में भी बढ़ती हुई बारिश का दौर पश्चिम तक भी देखा जा सकेगा, जिसकी जानकारी रात के समय में या शाम के समय में भी देने की कोशिश करेंगे। कुल मिलाकर देखें तो आज जयपुर संभाग के ज़िले हैं, भरतपुर संभाग के ज़िले, अजमेर संभाग के ज़िले, यहाँ पर बारिश में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तेज़ वर्षा भी होगी, कहीं मूसलाधार खंड वर्षा भी होगी। तो वहीं बीकानेर संभाग के हनुमानगढ़ और जो चूरू के क्षेत्र है वहाँ पर भी बारिश में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर दक्षिण पश्चिमी राजस्थान में देखें, यहाँ पर जो है जालोर, बाड़मेर के दक्षिण पश्चिमी दक्षिणी इलाके हैं, सिरोही, पाली के दक्षिण पूर्वी, जो मारोड़ जंक्शन के घोरम घाट तक के क्षेत्र हैं वहाँ पर भी मध्यम से तेज़ कहीं कहीं मूसलाधार खंड वर्षा की संभावना है। तो कुछ एक इलाकों में मौसम बौछार या बूंदाबांदी वाला भी रहेगा। यहाँ पर जो है जोधपुर, बाड़मेर के उत्तर मध्य भाग हैं, कुछ जो जोधपुर के शहर से लेकर दक्षिण पूर्वी भाग है वहाँ पर हल्की मध्यम खंड वर्षा की संभावना है, कहीं कहीं तेज़ भी खंड वर्षा होने की संभावना। जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर के उत्तरी भागों में देखें तो जैसलमेर के सभी इलाकों में यहाँ से लेकर वहाँ पर जो है ज़्यादातर मौसम खंड वर्षा वाला रहेगा और शुष्क भी बना रहेगा कई इलाकों में। यहाँ पर भी बारिश में बढ़ोतरी अगले 24 से 36 घंटों के बीच में देखने को मिलेगी, जिसमें यहाँ पर भी कुछ तेज़ी आने की संभावनाएँ रहेगी बारिश में। दक्षिण पूर्व राजस्थान के ज़्यादातर इलाकों में कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, यहाँ पर उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ में भीलवाड़ा सहित जो है तेज़ वर्षा की संभावना है। कहीं कहीं मूसलाधार गतिविधियाँ या भारी वर्षा की भी संभावना है। डूंगरपुर, बांसवाड़ा से लेकर उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ के क्षेत्र हैं, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ के क्षेत्रों में देखने को मिलेगी। यानी हर जिले में कहीं न कहीं भारी वर्षा की भी संभावनाएं 24 घंटों के दौरान यहाँ पर बन रही हैं। साथ ही उत्तर पूर्वी राजस्थान में देखें तो यहाँ पर झुंझुनू, सीकर, यहाँ पर भी बारिश में आज जो है नए बदलाव के साथ बारिश में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। ज़्यादातर इलाकों में जो है बादल छाए रहने के साथ ही हल्की मध्यम कहीं तेज़ वर्षा की संभावना है। कुछ एक इलाकों में मौसम के शुष्क बने रहने की भी संभावनाएं रहेगी। साथ ही अलवर, जयपुर, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, अजमेर, टोंक तक जो है तेज़ वर्षा की संभावना यहाँ पर है। और आने वाले 24 से 96 घंटों के बीच में देखें तो कई जगहों पर यहाँ पर मूसलाधार वर्षा होने की संभावनाएं बन रही हैं। साथ ही कोटा, उदयपुर संभाग के कई इलाकों में जो है भारी से बहुत भारी वर्षा भी कुछ जगहों पर होने की संभावना यहाँ पर बन रही हैं। इसके अलावा उत्तर पश्चिमी राजस्थान में देखिए तो यहाँ पर जो है गंगानगर, हनुमानगढ़ के क्षेत्र हैं, चूरू के पूर्वी क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी बारिश में कुछ बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। यहाँ पर हल्की मध्यम कहीं कहीं तेज़ खंड वर्षा की संभावना है। हालांकि ज़्यादातर इलाके शुष्क भी बने रहेंगे, लेकिन यहाँ पर जो है 14-15 से लेकर 18 के मध्य बढ़ती हुई बारिश और अच्छी बारिश की संभावना यहाँ पर बन रही है ज़्यादातर इलाकों में, जिसमें मध्यम तेज़ वर्षा की संभावना यहाँ पर बन रही है। वहीं बीकानेर के पूर्वी इलाकों से लेकर कुछ नौखा के आसपास के क्षेत्र हैं, कुलैत, बीकानेर शहर से लेकर जो महाजन तक के क्षेत्र हैं, लूण, करणसर, पुगल तक के क्षेत्रों में, कुछ खजुवाला, श्री डूंगरगढ़ के आसपास से लेकर कुछ परबतसर, डेगाना के क्षेत्र हैं, कुछ खींसर के आसपास से लेकर नागौर शहर, जायल, कुचेरा, मेड़ता तक के क्षेत्रों में, भोपालगढ़, पीपाड़ के क्षेत्रों में भी खंड वर्षा होगी। अलग अलग तहसीलों में अलग अलग समय पर खंड वर्षा होने की संभावना यहाँ पर जो है अगले 24 से 36 घंटों में बढ़ती हुई देखी जाएगी। तो कुल मिलाकर देखें तो जो अरावली पहाड़ का क्षेत्र है, झुंझुनू या जो हरियाणा गुड़गांव से लेकर गुजरात अंबाजी तक के क्षेत्रों में, उसके पूर्वी इलाकों में बारिश में काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, जबकि दक्षिण पश्चिम में राजस्थान के यहाँ पर भी तेज़ रहेगी। उत्तर पश्चिम में कुछ कम फैलाव के साथ आगे बढ़ती हुई बारिश का दौर देखने को मिलेगा। तो फिलहाल अभी की जानकारी के लिए इतना ही। आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल पर। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।